राम राम, सत श्री अकाल, आदाब, जय, गुड मॉर्निंग। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्दी लाइफ में। मैं अनिल कुमार। तो दोस्तों, मौसम सर्दियों का हो या मौसम बरसात का हो या मौसम गर्मियों का हो, खांसी कभी भी हो सकती है। बेसिकली ज़्यादातर खांसी सर्दियों में हमें अपनी जकड़ में लेती है। सर्दी हो या बरसात हो या गर्मी हो, जब मौसम आता है या जाता है तब खांसी होने का खतरा सबसे ज़्यादा बना रहता है। खांसी ज़्यादातर दो प्रकार की खांसी होती है, बलगम वाली खांसी या सूखी खांसी। खांसी तब होती है जब हमारे फेफड़ों में कोई अनचाहा मेहमान या कोई बैक्टीरिया, जैसे कि कोई बैक्टीरिया, वायरस या कोई इन्फेक्शन हमारे फेफड़ों के अंदर चला जाए तो वह खांसी के द्वारा बाहर आता है। इसलिए खांसी अच्छी भी होती है। लेकिन अगर खांसी अच्छी होती है तो इसको इलाज की क्या ज़रूरत है? इलाज की ज़रूरत तब होती है दोस्तों, जब खांसी हमें ज़्यादा समय तक हो जाए या अधिक दिनों तक हो जाए। तो इसी के लिए आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी, जिसको आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी क्यों ना हो, उससे छुटकारा पा लेंगे। इसके इस्तेमाल से आप खांसी को बिल्कुल अलविदा, जड़ से ख़त्म कर देंगे। तो आइए दोस्तों, जानते हैं हम इस रेमेडी को, कि हमें इस रेमेडी में क्या क्या लेना है, कौन कौन से इंग्रेडिएंट का हमें इस्तेमाल करना है और कितना कितना लेना है और कैसे लेना है। आज की रेमेडी का जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है और प्रधान इंग्रेडिएंट है वो है शहद। शहद खाने में काफ़ी मीठा और स्वादिष्ट भी होता है और हर कोई शहद को खाना पसंद करता है। सर्दियों में शहद ज़्यादातर लोग खाते हैं और सर्दियों में शहद का सेवन हमें करना भी चाहिए, क्योंकि खांसी में सबसे ज़्यादा अहम रोल शहद का ही होता है। सभी कफ सिरप वगैरह में भी शहद आता ही है मिला हुआ। तो हमें शहद का इस्तेमाल जब हम करते हैं तो ये हमारे गले में एक लेयर सी बना देता है और जो हमें इरिटेट करने वाली खांसी आती है उसको काफ़ी आराम देता है। शहद गले के खराश को भी कम करता है और खांसी को कम करके हमें आराम पहुंचाता है। इसमें हमें दूसरा इंग्रेडिएंट जो लेना है वो लेना है दालचीनी। तो दालचीनी हमारे गले में जो खराश हो गई है या हमारे गले में सूजन या दर्द है, तो दालचीनी उसको कम करती है। तो दोस्तों, हमें इसमें तीसरा जो इंग्रेडिएंट लेना है वो है हल्दी। हल्दी खांसी को भी आराम पहुंचाती है और यदि हमारे गले में सूजन है तो सूजन को भी कम करती है और किसी प्रकार के भी बैक्टीरिया, वायरस या इन्फेक्शन को भी ख़त्म करती है। अगर हमारे कहीं चोट लग जाती है तो हल्दी को दूध में ले डालकर इस्तेमाल करते हैं, जिससे काफ़ी आराम मिलता है, क्योंकि हल्दी कैल्शियम के लिए भी बहुत अच्छी होती है। हल्दी और दूध कैल्शियम का सबसे बड़ा स्रोत है। तो दोस्तों, हमें इसमें चौथा जो इंग्रेडिएंट लेना है वो है मुलहटी। तो दोस्तों, मुलहटी जो है वो हमारी खांसी को कम करके हमारे जो आवाज़ है उसको काफ़ी मधुर बनाती है। और इसमें पांचवा जो इंग्रेडिएंट है वो लेना है अदरक। अदरक भी हमारी खांसी को कम करके हमारे जो बैक्टीरिया इन्फेक्शन या कोई वायरस यदि फेफड़ों में है तो उसको दूर करता है। अदरक भी इसमें काफ़ी फायदेमंद होता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि हमें इस रेमेडी को, इस चटनी को तैयार कैसे करना है। तो सबसे पहले हमें इसमें 1 कप शहद लेना है और उसमें 1 चम्मच दालचीनी और 1 चम्मच अदरक, 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच मुलैठी का पाउडर डाल लेंगे। और डालने के बाद इसको इस तरीके से मिलाएंगे ताकि एक चटनी यानी कि एक च्यवनप्राश की तरह बन जाए। अगर शहद कम पड़े तो आप उसमें थोड़ा शहद और ऐड कर सकते हैं। जब ये चटनी आप बढ़िया तरीके से बना लें
तो इसको कुछ टाइम के लिए रख दें या किसी ऐसे उसमें स्टोर करके रखें। 1 हफ्ते की ही बनाएं आप शुरू में, ज़्यादा ना बनाएं, क्योंकि इसमें 1 हफ्ते में ही काफ़ी आराम मिल जाता है। इसको बना करके आप हल्के गुनगुना पानी से रोज़ सुबह शाम दिन में 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्तेमाल करने के लिए आपको इसको गुनगुने पानी से ही इस्तेमाल करें, और इसको इस्तेमाल करते वक्त आप ज़्यादा तला हुआ या चावल का प्रयोग ना करें, और 10 साल से कम उम्र के बच्चों को भी इसको न दें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें, और यदि चैनल पर आप हमारे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपको यदि इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, मैं विदा लेता हूँ आपसे, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिए, मस्त रहिए और जियो हेल्थी लाइफ। थैंक यू दोस्तों।